अच्छा दोस्तों, ये हमारे पास CB150 बाइक है, ठीक है। देख सकते हैं थोड़ी सी गलती की वजह से इसका कितना ज़्यादा नुकसान हो चुका है, ठीक है। क्या हुआ है और ये इस नुकसान से आपने कैसे बचना है, ये सारा कुछ आपको बताऊंगा। छोटी सी वीडियो एंड तक ज़रूर देख लेना। तो यहाँ पर हमने इसकी ये साइड वाली पट्टी चेंज करनी थी, साइलेंसर वाली, ठीक है। लेकिन हमने जब इसका साइलेंसर खोला तो देख सकते हैं इसका साइलेंसर टूटा हुआ है, ठीक है। तो ये ऐसा क्यों हुआ और इससे आपने किस तरह से बचना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसको साइलेंसर के ऊपर होल हो चुका है यहाँ पर, ठीक है। इसी वजह से जब बाइक को स्टार्ट करते हैं तो इसके साइलेंसर का साउंड भी नहीं बन पाता, इसी वजह से, ठीक है। बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि हमारी बाइक का साउंड नहीं बन रहा, हमारे साइलेंसर का साउंड नहीं बन रहा। तो देखते हैं यहाँ से अगर साइलेंसर टूटा होगा तो कहाँ से इसका साउंड बनेगा, ठीक है। तो हमने इसका ये साइलेंसर साउंड की वजह से नहीं खोला था, हमने इसकी ये वाली पट्टियाँ चेंज करनी थी। मालिक, इस बाइक का जो ओनर है वो लेके आया था, तो हमने इसकी ये चेंज करनी थी। जब हमने इसका साइलेंसर खोला देखा तो इसका साइलेंसर टूटा हुआ है। तो इसका साइलेंसर टूटने की वजह यही है कि यहाँ पर बारिश वगैरह का पानी जब लगता है, ठीक है, या वैसे ही बाइक को जब सर्विस करवाते हैं तो यहाँ पर पानी लगता है और वो पानी यहाँ पर रुका हुआ होता है, ठीक है। यहाँ वैसे भी जो ज़्यादातर पानी में बाइक चलती है इसी वजह से, और यहाँ पर जंग वगैरह लग जाता है, ठीक है। जंग वगैरह लगने की वजह से जो यहाँ पर ये टूट चुका है इतना ज़्यादा, ठीक है, इसी वजह से हुआ है। तो बहरहाल ये टूटना था तो टूट गया। अभी इसको हल कैसे करना है, सेट कैसे करना है, देखें। आप इसको वेल्डिंग भी करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास बजट नहीं है, ठीक है, आप चेंज नहीं कर सकते तो आप इसे वेल्डिंग भी करवा सकते हैं। लेकिन वेल्डिंग इतनी ज़्यादा मज़बूत नहीं, इतनी पायदार नहीं, फिर जितना टाइम चल सके वो चलेगी, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आप इसे मज़बूत बनाना चाहते हैं तो आपने साइलेंसर को चेंज कर देना है। तो अभी हमने भी इस बाइक का साइलेंसर चेंज करना है, लेकिन हमारे यहाँ जहाँ पर ये बाइक है तो यहाँ पर ये जो साइलेंसर इसका नहीं मिलना वाला, ठीक है। तो अभी इस बाइक के ओनर का कहना था कि ये जो लेके आया है ये साइलेंसर की पट्टियाँ वगैरह, तो ये आप लगा दें और मैं जब जाऊँगा वहाँ से साइलेंसर लेके आऊँगा, ठीक है। फिर वो थोड़ा सा दूर है, वहाँ से साइलेंसर लेके आएगा, फिर आज या 2 दिन बाद जब भी उस बाइक का ओनर चाहे तब वो चेंज कर सकता है इसका साइलेंसर, ठीक है। तो हमने इसकी वेल्डिंग नहीं करवाई, हमने इसका साइलेंसर ही चेंज कर देना है। हाँ, आगे कि इसके साइलेंसर थोड़ा सा महंगा होता है, ठीक है, तब लेकिन कोई इशू नहीं, हमारा काम जो है वो मज़बूत बन जाना है। अच्छा, अगर आपके पास कोई भी बाइक है तो आप उसका साइलेंसर चेंज करना चाहते हैं तो आप एटलस होंडा का यूज़ कर सकते हैं, या अदरवाइज़ जो भी आपको सही लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हमने इसकी ये पट्टियाँ वगैरह लगा देनी है, ठीक है। उसके बाद देख लेंगे इसकी ये किस तरह से दिखाई दे रही है, इसकी ये लुक वगैरह बनता है कि नहीं बनता। क्योंकि ये जो ऊपर वाली पट्टियाँ थी ना इसकी, जो हमने चेंज की है, ये पुरानी जो थी वो काफ़ी ज़्यादा जंग लग गया था उनके ऊपर, और जो है वो दिखने में भी इतनी अच्छी नहीं लग रही थी। तो इसी वजह से इसकी हमने ये चेंज की। तो अभी इसके ये नट वगैरह टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये दिखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अच्छी लग रही है, ठीक है। पहले जो है इतनी अच्छी दिखाई नहीं दे रही थी, तो अभी देख सकते हैं काफ़ी परफेक्ट तरीके से ये बन गई है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर पहले बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।